वेलकम बैक टू माय चैनल दोस्तों। मैं आपका भाई फुजैल पठान आ गया हूँ एक और बेहतरीन। आज मैं आपके लिए आया हूँ एक बेहतरीन सा प्रैंक। तो दोस्तों मेरे साथ भाई बहन सारे अंदर बैठे हुए हैं अंदर वाले रूम में। तो मैं आया हूँ दिखाता हूँ कौन सा प्रैंक। तो दोस्तों आज जो प्रैंक करने वाला हूँ वो आप देख सकते हैं। ये वाला प्रैंक करने वाला हूँ लोगों के ऊपर। वो लोग अंदर बैठे हुए हैं इस समय। तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं अंदर वाले रूम में कैमरा सेट कर ही आया हूँ। तो अब देखते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा जैसा भी होगा। अटक क्यों रही है? Oh, no, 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 no.